अरे यार इतने ठंडी के कारण तो मुझे नींद ही नहीं आ रहा है और ये के बाहर तो बहुत तेजी से तूफान चल रहा है। इस तरीके से तो हमको बुखार हो जाएगा। जल्दी से रामू के पापा के पास चलता हूँ। अरे वो रामू के पापा, रामू के पापा क्या आप मेरे बात सुन रहे हो? देखो ना बाहर बहुत तेजी से तूफान चल रहा है। बार बार हीटर चला रहा हूँ फिर भी ठंडी कम नहीं हो रही है। रामू तुम मेरे पीछे पीछे आओ। जल्दी से बेटा इस जैकेट को पहन लो और इस गद्दे को लेकर गाड़ी के अंदर चलो। इस गद्दे में सोने में बहुत गर्मी लगेगी। लेकिन बेटा ये दरवाजा तो खुल ही नहीं रहा है। मैं जल्दी से रामू के पापा को फोन लगा देता हूँ। देखो काजल, डॉक्टर ने बताया इन सभी चीजों को लगाने से ठंडी नहीं लगेगी। इस फोटो के लिए लाइक करो।